देखा एकदम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। देखो अभी मैं यूरोजोन में, एक्चुअली हमारे जो न्यू मोबाइल बेस्ट है ना उधर है। देखो अभी ये दोस्त लोग, हमारे भाई लोग आया था। आप यू फ्रॉम वेयर? इंडिया। इंडिया, इंडिया, तमिलनाडु, आई थिंक हैदराबाद, हैदराबाद, हैदराबाद। ओके, then he just bought, iPhone 15, iPhone 15. See how's like prices and everything. It was good. It's Good, a good deal. good, Good deal. price all Yeah, better. it's good. Price is good. Okay, and आपको क्या बोलना है हमारा दुकान के बारे में? Good, very genuine, and you are very trustful. ओके, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। ओके, ये है आईफोन 15 लिया, 15 ब्लैक कलर। ओके, टीडीआरएस पैक है, टीडीआरएस पैक। ओके, ये आप अनबॉक्स करके दिखाएगा, अनबॉक्स प्लीज, अनबॉक्स। देखो अभी पूरा ये करते हैं। आईफोन 15 128 GB ब्लैक कलर टीडीआरएस पैक। देखो देखा एकदम, आईफोन 15। देखो ये नॉन एक्टिव है भाई, नॉन एक्टिव, आपको मालूम है। यूरोजोन में आएगा जो भी है, यूरोजोन शादरवान में आएगा, आपको नॉन एक्टिव जो भी है बोल की देगा। एक्टिव है, नॉन एक्टिव है, जो भी है। सी ओके, तो दोस्त लोग आप लोग को भी चाहिए तो जल्दी से जल्दी आ जाओ। किधर? यूरोजोन में, नहीं तो बर्दुबई में।